कैसे हैं आप लोग। हमारे सब्सक्राइबर्स एक जो हैं उन्होंने ये पूछा है हमसे कि भाई हैंडल की टी के नीचे बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है और समझ में नहीं आता वो आवाज़ आती कहाँ से है। तो मैं आपको दिखा दूं कि जिस तरीके से हम ना गाड़ी को इस तरीके से हिला के देखेंगे तो ये देख सकते हैं आप। ये देखिए, ये कटर कटर की कुछ आवाज़ आ रही है, ना ही तो आपके ये इस हैंडल के पास की आवाज़ है। हैंडल भी हमारा बिल्कुल, ये जो बैरिंग होते हैं 30-20-5 साइज, ये हमारा बिल्कुल ओके है। ये भी हमारा बैरिंग जो है ये भी बिल्कुल ओके की रिपोर्ट में है। और तो फिर प्रॉब्लम आती कहाँ पे है? तो प्रॉब्लम मैं आपको बता दूं, अभी इसमें थोड़ा सा हमने ऑयल डालकर इसे फ्री कर लिया है। जो ना रबड़ सूख जाती हैं शॉकर की जो होती है रबड़, और इसके अंदर जो स्क्रैचेस आते हैं, जो दाग आ जाता है रॉडों के अंदर, सिर्फ उसी की आवाज़ आती है दचकी में कटर कटर। तो इस यहाँ से आती है आवाज़। जबकि हमारे ये वाले जो 63-2 के जो बैरिंग का साइज़ होता है वो भी बिल्कुल ओके की रिपोर्ट में होता है। तो फिर हमें इसे ठीक कैसे करना है? हमें करना क्या है कि 30-32 की चाबी लेके हमें ऊपर वाले नटों को खोलना है। ई रिक्शा को हमें किसी जैक की हेल्प से जो है थोड़ा सा ऊपर उठा लेना है, ताकि इसके स्प्रिंग जो है अंदर की बाहर की तरफ निकल कर ना भागे। और इसके अंदर एक एक डिब्बी आती है ऑयल की, शॉकर ऑयल की, वो हमें डाल देना है। और उसके बाद में 2 से 4 दिन के बाद हमारी जो है आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। और इस तरीके से हम ई रिक्शा के अंदर की आवाज़ को, हैंडल के नीचे की आवाज़ को ख़त्म कर सकते हैं। सिर्फ यही आवाज़ होती है इस शॉकर गिलास के, कभी महसूस करना हाथ लगा के, सिर्फ इसी पोर्शन से आवाज़ आएगी। ठीक है गाइज, तो इस तरीके से हम शॉकरों की आवाज़ को ख़त्म कर सकते हैं। ऑयल हमें यहीं से डालना है। ये चेक कर लेना है कि अगर हमारी ये रबड़ सूखी हुई होती हैं, आपस में कस के चलती हैं, कटर कटर की आवाज़ आती है, कटर कटर दचकियों में ज़्यादा आवाज़ आती है। और जैसे ऊंचा नीचा रास्ता होता है कि अप डाउन टायर पड़ रहा है पिछला वाला, तब ज़्यादा आवाज़ आएगी। तो हमें बस यही करना है कि ऊपर वाले नटों को खोल के ऑयल डाल देना है, और उसके बाद ई रिक्शा की फ्रंट की आवाज़ जो है हमारी ख़त्म हो जाएगी। ठीक है गाइज, थैंक यू।